हेलो स्टूडेंट्स, मैं आर के अलड़िया आपका स्वागत करता हूं चैनल पे। इलेक्ट्रिक हीटिंग हम पढ़ रहे थे, उसमें अपन ने रेजिस्टेंस हीटिंग, इंडक्शन हीटिंग और आर्क फर्नेस के बारे में अपन पढ़ चुके हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक में देखते हैं अपन हाई फ्रिक्वेंसी हीटिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हाई फ्रिक्वेंसी हीटिंग। This is a thermal method used for eliminating microorganism. This heating method utilizes electromagnetic energy to warm the products. This offers an additional fast and consistent heat supply and also reduces the quality drop of the products. This is an alternative method for hot water as well as conventional steam treatments in meat processing. इसका working principle देखते हैं high frequency heating का। The material which we want to heat is located like a piece among two metallic electrodes. ये दो metallic electrodes के बीच में ये product अपन ने रख दिया है यहाँ पर, जिसको अपने को heat up करना है। Where high frequency voltage is applied, तो यहाँ पर जो voltage apply करते हैं उसकी frequency high रखते हैं अपन, as well as so that a sufficient amount of heating as well as enough loss will be provided. तो यहाँ पर उस जिसकी वजह से काफी heat produce होगी। The frequency range used in this heating range from 10 megahertz to 20 megahertz. तो फ्रीक्वेंसी की रेंज अपनी 10 मेगाहर्ट्ज टू 20 मेगाहर्ट्ज, यानी कि फ्रीक्वेंसी काफी ज्यादा है। द रेंज ऑफ वोल्टेज चेंजेस फ्रॉम 10 टू 20 किलोवोल्ट, जो वोल्टेज की रेंज है वो है 10 टू 20 किलोवोल्ट। द रिक्वायर्ड हाई फ्रीक्वेंसी वोल्टेज सप्लाई कैन बी ऑब्टेंड यूजिंग अ वाल्व ऑसिलेटर। द हाई फ्रीक्वेंसी जो वोल्टेज सप्लाई है वो अपन हाई ये वाल्व ऑसिलेटर के द्वारा प्राप्त करते हैं। When an AC voltage supply is given across its two plates, then the flow of current will be drawn through the capacitor, which doesn't direct the voltage supply exactly by 90 degrees. It means that there is a certain current component which is in phase through the voltage. Because of this current component, heat can be generated within the dielectric material. Here the dielectric loss can be defined as the electric energy which is dissipated in heat energy from within the dielectric material. This loss is directly proportional to V by V square F. So high frequency voltage can be utilized in direct dielectric heating. Generally 20 kilovolt or of AC volt at 10 to 30 megahertz frequency is used. Dielectric heating is used for paper, textile dyeing, plywood manufacture, etc. In the case of dielectric heating, the overall efficiency is about 50%. ये high frequency applications के frequency heating के applications हैं। There are many industries that use dielectric heating technique like paper, textile, food, chemicals and plastic. जो high frequency heating है उसको dielectric heating भी बोलते हैं। There are many applications like baking, drying, welding, polymerization and defrosting. These come under techniques of dielectric heating or high frequency. These two are electromagnetic wave energy forms. इसी में आगे देखते हैं अपन। डाइलेक्ट्रिक हीटिंग इज ऑल्सो नोन एज रेडियो फ्रीक्वेंसी हीटिंग, इसको रेडियो फ्रीक्वेंसी हीटिंग भी बोलते हैं अपन। व्हेन अ नॉन मेटेलिक मटेरियल सच एज वुड, प्लास्टिक, बोन और सिरामिक इज सब्जेक्टेड टू एन अल्टरनेटिंग इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड, द डाइलेक्ट्रिक लॉस अकर्स इन इट। तो यहाँ पर डाइलेक्ट्रिक लॉस अकर होता है। This loss appears in the form of heat in dielectric heating. तो ये loss
हीट की फॉर्म में अपीयर होता है। इट इज द बेसिक डाइलेक्ट्रिक हीटिंग प्रिंसिपल। द डाइलेक्ट्रिक मटेरियल हैज पॉजिटिवली एंड नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस। तो यहां पर पॉजिटिवली, ये यहां पर पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल, और इसके बीच में ये चार्ज है, तो ये पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज्ड आयन हो जाते हैं। यहां पर चार्ज्ड आयन है, ये रेड एंड ब्लू कलर में दिखा रहे हैं। इफ वी प्लेस सच मटेरियल बिटवीन टू इलेक्ट्रोड्स एंड चार्ज देम पॉजिटिव एंड नेगेटिव। अगर इस मटेरियल को अपन दो इलेक्ट्रोड के बीच में यहां पर रख दें और यहां पर चार्ज अप्लाई करें, द मॉलिक्यूल्स विल टेंड टू लाइन अप ऑल इन वन डायरेक्शन। तो ये मॉलिक्यूल्स जो है वो एक लाइन में अलाइन अप हो जाएंगे। इफ वी रिवर्स द चार्ज ऑन द इलेक्ट्रोड, अगर चार्ज को अपन रिवर्स कर दें तो ये देखिए मॉलिक्यूल भी अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेंगे। ये देखिए इस फिगर में यहाँ पर ये रेड इस साइड लेफ्ट साइड में था और यहाँ पर अब रेड क्या है राइट साइड में हो गया। दे विल टेंड टू फ्लिप अराउंड द लाइन अप एंड लाइन अप इन द अपोजिट डायरेक्शन। रिवर्सिंग द चार्ज कॉजेज द मॉलिक्यूल टू रब अगेंस्ट वन अनदर। तो इसमें क्या है कि अपन यहाँ पर जैसे ही चार्ज को रिवर्स किया तो ये भी फ्लिप कर गए, तो यहाँ पर क्या है कि इस प्रोसेस में रबिंग होगी, रबिंग की वजह से यहाँ पर हीट प्रोड्यूस होगी। दिस प्रोसेस प्रोड्यूसेस फ्रिक्शनल हीटिंग इन द मटेरियल। तो यहाँ पर फ्रिक्शनल हीटिंग प्रोड्यूस होगी। द रेट ऑफ हीटिंग विल इंक्रीज एज द फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवर्सल इज इंक्रीज। अगर यहाँ पर फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर दे रिवर्सल की अपन, तो यहाँ पर रबिंग की फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज होगी। रबिंग की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी तो हीट भी ज्यादा प्रोड्यूस होगी। द सेम फिनोमेना टेक्स प्लेस इन अ मटेरियल ड्यूरिंग द डाइलेक्ट्रिक हीटिंग। व्हेन वी अप्लाई अ हाई फ्रीक्वेंसी वोल्टेज अक्रॉस अ मटेरियल ड्यूरिंग द डाइलेक्ट्रिक हीटिंग इट्स मॉलिक्यूल लाइन अप अगेन एंड अगेन। तो हाई फ्रीक्वेंसी वोल्टेज अप्लाई करने से क्या होगा, यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो बार बार में फ्लिप करेंगे, और फ्लिप करने से रबिंग एक्शन होगा। रबिंग एक्शन की वजह से, रबिंग यानी कि दोनों के बीच में घर्षण होगा, घर्षण की वजह से यहाँ पर हीट प्रोड्यूस होगी। इन डूइंग सो दे रब अगेंस्ट वन अनदर एंड प्रोड्यूसेस फ्रिक्शनल हीटिंग। एज द फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवर्सल ऑफ द फील्ड इज वेरी हाई, क्योंकि सप्लाई फ्रीक्वेंसी हाई है तो उसकी रिवर्सल की फ्रीक्वेंसी भी हाई होगी। अ लार्ज अमाउंट ऑफ हीट इज प्रोड्यूस्ड, तो उसकी वजह से लार्ज अमाउंट ऑफ हीट प्रोड्यूस होती है। एप्लीकेशन क्या क्या है डाइलेक्ट्रिक हीटिंग के वो देख लेते हैं। इट इज यूज्ड फॉर ड्राइंग ऑफ टेक्सटाइल्स, टेक्सटाइल्स को ड्राई करने में यानी कपड़ों को सुखाने में, कपड़े जो टेक्सटाइल मिल्स है वहां पर उसको ड्राई करने में, मैन्युफैक्चर ऑफ प्लाईवुड, प्लाईवुड मैन्युफैक्चर करने में, पेपर, पेपर मेकिंग में एटसेट्रा। द ओवरऑल एफिशिएंसी इन दिस केस ऑफ डाइलेक्ट्रिक हीटिंग इज अबाउट 50%। तो डाइलेक्ट्रिक हीटिंग की जो एफिशिएंसी है वो अराउंड 50% है। इट इज यूज्ड आल्सो एम्प्लॉयड इन ड्राइंग टोबैको, जो टोबैको फैक्ट्री वगैरह में टोबैको को ड्राई करने में काम में आती है। पेपर जो अपन पहले बात कर चुके हैं ऊपर, पेपर इंडस्ट्री में, वुड में, ग्लोइंग में एंड बॉन्डिंग ऑफ वुड्स, तो इनमें भी डाइलेक्ट्रिक हीटिंग काम में ली जाती है। इट इज यूज्ड टू वेल्ड द पीवीसी, पीवीसी को वेल्ड करने में भी इसको काम में लिया जाता है डाइलेक्ट्रिक हीटिंग। इट इज यूज्ड इन प्रोड्यूसिंग आर्टिफिशियल फाइबर, जो आर्टिफिशियल फाइबर है उनको प्रोड्यूस करने के लिए भी डाइलेक्ट्रिक हीटिंग को काम में लिया जाता है। हीटिंग ऑफ बोन्स, बोन्स को हीट करने में एंड टिश्यूज, टिश्यूज एटसेट्रा। इट इज यूज्ड इन फूड प्रोसेसिंग, फूड प्रोसेसिंग में भी इसको काम में लिया जाता है। इन हाई टेम्परेचर डाइलेक्ट्रिक हीटिंग एप्लीकेशंस, जो हाई टेम्परेचर डाइलेक्ट्रिक हीटिंग एप्लीकेशंस है, जैसे वी कैन कंबाइन इट विद अदर कन्वेंशनल हीटिंग मेथड्स लाइक रेजिस्टेंस हीटिंग और हॉट एयर हीटिंग। इसको डाइलेक्ट्रिक हीटिंग को अपन जो रेजिस्टेंस हीटिंग मेथड अपन ने पढ़ा था उसके साथ भी अपन कंबाइन कर सकते हैं। तो ये थे एप्लीकेशंस ऑफ डाइलेक्ट्रिक हीटिंग। थैंक यू।
तो अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में डालकर पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक हीटिंग का चैप्टर अपना खत्म होता है। थैंक यू।